जुलै महिन्यामध्ये मोठ्या प्रमाणात जे आहे पूर्व विदर्भात पाहिजे त्या प्रमाणात पाऊस न झाल्यामुळे तूट निर्माण झालेली आहे मात्र आता विदर्भग्रहांसाठी सध्या पूर्व विदर्भासाठी खास करून आनंदाची बातमी आहे की पूर्व विदर्भातही चांगला पाऊस पडण्याचा जो अंदाज आहे तो हवामान विभागाने व्यक्त केला जाते आपल्यासोबत हवामान विभागाचे शास्त्रज्ञ प्रवीण कुमार सर आहे सर एकोणीसपासून चांगला पाऊस सांगितला जातो आहे काय कशा पद्धतीचं वातावरण सध्या सिस्टम तयार झालेलं आहे सो so, जैसा कि अभी एक बताता जा, बताना बताना चाहूँगा कि जो सेंट्रल बे ऑफ बंगाल है वहाँ पे एक लो प्रेशर एरिया का निर्माण हो चुका है और ये जो सिस्टम है फर्दर नेक्स्ट टू डेज़ में इंटेंसिफाई होने की आशंका है तो जैसे इंटेंसीफाई होगी और लैंड की तरफ मूव करेगी तो हम जता रहे कि कल से लेकर के अब इवन आज भी रात से एक अच्छी बारिश हो सकती है पूरे विदर्भ के ज़िलों में और कल जो है वो विदर्भ को रेड अलर्ट्स पर रखा गया है क्योंकि जो वहाँ पे एक अनुमान है कि भारी बारिश होगी और साथ साथ एक्सट्रीमली हैवी रेनफोर्स भी अनुमान लगाए जा रहे हैं और ये जो इंटेंसिटी रहेगी वो उन्नीस अठारह उन्नीस और बीस को भी बनी रहेगी तो इसलिए हमने कल उन्नीस के लिए रेड अलर्ट रखा है और बीस के लिए हमने ऑरेंज अलर्ट पर रखा है विदर्भ के लिए और अठारह तारीख के लिए विदर्भ के कुछ जिलों को खासकर पूर्वी जिलों को ऑरेंज अलर्ट पर रखा गया है सर आज कौन से जिले के लिए ऑरेंज अलर्ट है और कल कौन से कौन से ज़िले के लिए रेड अलर्ट और रहने वाला किस तरह तो आज जो ऑरेंज अलर्ट्स पे जो जिले रखे गए हैं उसमें गोंदिया भंडारा चंद्रपुर और गढ़चोली क्योंकि यहाँ पे हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जो रेनफॉल रहेगा वो हैवी टू वेरी हैवी हो सकता है साथ साथ में लाइटनिंग की भी प्रॉब्लिटी एक्सपेक्टेड है और कल के लिए मतलब उन्नीस तारीख के लिए हम आशंका जता रहे कि रेड अलर्ट्स रखे गए हैं वो डिस्ट्रिक्ट है, गोंदिया भंडारा गढ़चोली चंदपुर साथ साथ में जो नागपुर है अमरावती है वर्धा इन जिलों को हमने ऑरेंज अलर्ट्स पर रखा क्योंकि यहाँ पर एक्सपेक्टेड है कि वेरी हैवी रेनफॉल्स मिल सकते हैं सर पूरे जुलाई में देखा गया है कि पूर्व विदर्भ में कम बारिश देखी गई और जिसकी तुलना में पश्चिम विदर्भ में अच्छी खासी बारिश हुई है तो क्या ये जो डिफिसिट है वो भर के निकल सकता है एक्जैक्टली exactly, ये जो डिफिसिट है हम अनुमान लगा रहे हैं कि एक अच्छी बारिश मिलेगी जो क्योंकि सिस्टम में काफ़ी स्ट्रेंथ है और ये सिस्टम फर्दर इंटेंसिफाई होने की पूरी संभावना बन रही है और हम एक्सट्रीमली हैवी रेनफॉल तो एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो जो हमारे डिफिसिड डिस्ट्रिक्ट है खासकर नागपूर गोंदी और भंडारा वहाँ पे एक अच्छी रेन अनुमान आहे तो इन तीन दिनों में हम अनुमान लगा रहे हैं कि जो हमें रेनफॉल कम मिली जो सामान्य से कम श्रेणी है वो एक अच्छी बारिश मिल, मिलते हुए तीन दिनों के अंदर सामान्य की श्रेणी में आ सकती है नक्कीच हवामान विभागानं एक चांगला अंदाज व्यक्त केला जातो खरं तर पूर्व विद्यार्थी आनंदाची बातमी म्हणावी लागेल कारण की आजपासून जो आहे चांगला पाऊस पडण्याची अपेक्षा म्हणजे खरं तर संध्याकाळपासून पाऊसा चांगली सुरुवात होईल आणि उद्या आणि परवा जो आहे मुसळधार पाऊस पडू शकतो असा अंदाज जो आहे तो व्यक्त केला जाता आहे मीडिया जर्नलिस्ट सौरभ भोलेसाहे पराग डोबळे साम टी न्यूज नागपूर देश विदेशातील प्रत्येक घडामोडींचे लाइव अपडेट मिळवण्यासाठी आता साम टीव्हीच्या सर्व सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्मला लाईक फॉलो आणि सबस्क्राईब करा तसंच सर्व नोटिफिकेशन नोटिफिकेशनसाठी बेल आयकॉन प्रेस करायला विसरू नका